अस्सलामुअलैकुम गाइस, क्या हाल चाल है आपकी। उम्मीद करती हूँ कि आप सब लोग खैरियत से होंगे, ठीक ठाक होंगे, खुशबाश होंगे, अपने घरों में आबाद होंगे। इलाही आमीन। मैं भी एकदम ठीक ठाक हूँ, खैरियत से हूँ। आप सबकी दुआएं हैं, प्यारे और सपोर्ट है। ये कलर्स देखो यार कितने प्यारे आ रहे हैं ना, मज़े के। इसका हम एक काम करते हैं, बना लेते हैं थंबनेल। हाँ जी, तो हमने बना लिया है थंबनेल और बाहर वालों को पता चल गया है कि MSG अपना व्लॉग बनाने आई हैं, तो बाहर से भी शोर शराबा आना शुरू हो गया है गाइस। अच्छा जी, तो जनाब आज हम व्लॉग बना रहे हैं वंदना सिंह के लिए। उन्होंने बोला था कि आप ही, मैं आपकी न्यू सब्सक्राइबर हूँ, तो मेरे लिए व्लॉग बनाइएगा। तो थैंक यू सो मच वंदना, आपने हमें सब्सक्राइब किया और आप हमें अपना प्यार और सपोर्ट दिखा के हमें सपोर्ट कर रही हैं और हमारी वीडियो एंड व्लॉग्स को वॉच कर रही हैं। तो सबसे पहले तो आपका बहुत बहुत शुक्रिया। दूसरे नंबर पर है निम्रा महमूद या मकसूद के नाम से कुछ उनकी आईडी थी, पर उन्होंने अपना नाम बताया था निम्रा। तो हम ये व्लॉग निम्रा के लिए भी बना रहे हैं। निम्रा मेरी जान, कल मेरे हस्बैंड की, मेरे बच्चों की इतनी ज़्यादा तबीयत ख़राब थी कि मुझे लाइव आना था। मैंने पोस्ट भी लगाई थी बट मैं लाइव भी नहीं आ सकी क्योंकि मेरे हस्बैंड की बहुत ज़्यादा तबीयत ख़राब हो गई थी। तो मुझे बहुत जल्दी में हॉस्पिटल जाना पड़ा, जिस वजह से मैं लाइव भी नहीं आ सकी और मैंने कल कोई भी व्लॉग या वीडियो नहीं बनाया। आप लोग को पता ही है कि जब बच्चे बीमार हों और जब बड़ा बच्चा बीमार हो ना घर का, यानी कि हमारे सैया जी जब बीमार हों तो फिर घर की ख़वातीन कुछ नहीं कर सकती। सैया जी कहते हैं नो बेबी, ऑल द टाइम इज़ माइन। तो पूरा टाइम कल मैंने उनको दिया, उन्हीं के साथ मैं लगी हुई थी। मेरा आज भी कोई व्लॉग या वीडियो बनाने का इरादा नहीं था। अब भी उनकी कुछ तबीयत बेटर हुई है तो वो थोड़ा सा उठ के गए हैं बाहर अपनी शॉप पे। तो मैंने बोला चलो मैं जल्दी से व्लॉग रिकॉर्ड कर लेती हूँ। और उरूज फ़ातिमा, ये आपके लिए भी व्लॉग है मेरी जान, ठीक है। उरूज फ़ातिमा की भी बड़े दिनों से फरमाइश है कि ब्लैक टेक्सचर्स उनके लिए क्रम्बल किए जाएं, ब्लैक मड उनके लिए क्रम्बल की जाए। तो ब्लैक मड पहले तो ड्राई नहीं थी बट अब जो है वो अल्हम्दुलिल्लाह ड्राई है। तो हम उरूज फ़ातिमा की फरमाइश पे ब्लैक टेक्सचर्स भी क्रम्बल करेंगे। ये हमारा पूरा ब्लैक का सेक्शन है, जिसमें सबसे पहले है प्योर ब्लैक सैंड, फिर है चारमेंट टेक्सचर यानी कि प्योर चारकोल ही समझ लो आप इसको। इसमें चारकोल बहुत ज़्यादा है, सैंड बिल्कुल ना होने के बराबर है और सीमेंट है। ये दिस वन इज़ प्योर चारमेंट, दिस वन इज़ ग्रिटी चारकोल, दिस वन इज़ प्योर एशेस एंड दिस वन इज़ ग्रिटी एशेस। ग्रिटी एशेस पे इस कदर की कोई डस्ट आई हुई है, बहुत टाइम हो गया स्ट्रक्चर को बनाए हुए, बट इसकी वीडियो रिकॉर्ड करने का या इसको व्लॉग में क्रम्बल करने का टाइम ही नहीं मिल रहा कुछ मसरूफियात की वजह से। ठीक है जी, तो करते हैं बात इस साइड की वर्क प्लेस की। तो ये भी सारी की सारी ही नीट है, तकरीबन तमाम टेक्सचर्स प्रिपेयर हैं, बने हुए हैं। ये हमारा जिम चौक और मर्ड्स वाला सेक्शन है, यहाँ पे हम जिम चौक और मर्ड्स रखते हैं। अभी हमारे ब्लू और पर्पल जिम चौक इधर आएगी, हमारी ब्राउन मर्ड आएगी यहाँ पे, और क्या कहते हैं मार्बल पाउडर भी हमारा ड्राई हो गया है ऑलमोस्ट। ये देखें, ये यहाँ पे हम ऐसे रख के अपने टेक्सचर्स आजकल ड्राई कर रहे हैं धूप ना होने के कारण। तो ये भी हमारा ऑलमोस्ट वाइट मार्बल पाउडर और ब्राउन जो है वो मड ड्राई हो ही गई है। इसको भी उठा के मुझे वहाँ रखना है। तो सबसे पहले करते हैं क्रम्बलिंग स्टार्ट। उरूज फ़ातिमा आपके लिए, वंदना सिंह आपके लिए और निम्रा आपके लिए। आज का व्लॉग आप तीनों के नाम है जानू, ठीक है जी। किसी ने बुरा नहीं मनाना, किसी ने ये नहीं कहना कि मेरे लिए कम क्रम्बलिंग की, मेरे लिए ज़्यादा क्रम्बलिंग करी। नो बेबी, नो बेबीज़, ये पूरा व्लॉग ही आप लोगों के लिए है जानम। पूरा का पूरा हमारा व्लॉग हम पूरे के पूरे आपके लिए हैं। हम सबके लिए क्रम्बल करेंगे, हम सबके लिए व्लॉग बनाएंगे। बस थोड़ा सा आप लोग टाइम दिया करो रिक्वेस्ट करने के बाद, क्योंकि बंदे की कुछ मजबूरियां भी होती हैं जो आड़े आ जाती हैं, ठीक है जी। बंदे की कुछ मजबूरियां भी होती हैं ना जानू लोगों। ऐसे क्यों बुरा मनाते हो कि मेरे लिए व्लॉग नहीं बनाया। मैंने कब से रिक्वेस्ट करी हुई थी। हाँ जी, आपकी रिक्वेस्ट सर आँखों पे जनाबो गुलाबो गुलाबो लोगों, आपकी रिक्वेस्ट सर आँखों पे। बस ज़रा सा इंतज़ार किया करो, इंतज़ार करोगे तो अच्छा कंटेंट देखने के लिए मिल जाएगा। और जो इंतज़ार नहीं करता तो
थोड़ी सी जल्दबाजी में फिर शायद कंटेंट अच्छा ना मिल पाए, वैसा व्लॉग ना बन पाए जैसा मैं चाहती हूँ आप लोगों के लिए बनाना। मैं चाहती हूँ कि मेरा कंटेंट अच्छे से अच्छा जाए आप लोगों के पास, आप लोग जब देखें तो आप लोग की रूह राज़ी हो जाए मेरा कंटेंट देख के कि वाकई आप ही ने हमारे लिए कुछ बनाया या आपकी बहन ने आपके लिए कुछ बनाया, तो वो वर्थ इट था, ना कि वेस्ट जाए मेरी मेहनत जल्दी जल्दी में रिकॉर्ड करने से। ठीक है जी, जल्दी जल्दी में जब हम रिकॉर्ड करते हैं तो फिर वो ऐसा होता है कि वेस्ट ही चली जाती है मेहनत, क्योंकि जल्दी का काम तो शैतान का होता है ना जानू। सोनियो, मेरी सोनी सवानियों, थोड़ा सब्र तो कर मेरे यार, ज़रा साथ तो दे दिलदार, तू फिक्र न कर। आगे मुझे नहीं आता गाना। पहले हम लगा लें ज़रा अपना मोबाइल साइलेंट पे, क्योंकि किसी ने हमें ये भी मैसेज किया था कि बीच में आपका फ़ोन वाइब्रेट होता है तो डिस्टर्ब सा लगता है आप ही। तो ओके जानू लोगों, मानू लोगों, शानू लोगों, आपकी फरमाइश सराखों पे हम ले आते हैं एक क्लैप आउट, और क्लैप आउट में करते हैं अपनी ब्लैक सैंड की क्रम्बलिंग। प्योर ब्लैक सैंड है ये। ओ हो। ये दिल आप तीनों कुड़ियों के नाम, उरूज फातिमा और निम्रा और वंदना सिंह। ठीक है जी। और ये इतना ब्लर क्यों हो रहा है कैमरा? उरूज फातिमा कह रही थी कि आप अपना लॉक कर लिया करें। ये लो जी, लॉक कर लिया हमने। ठीक है उरूज फातिमा, फोकस लॉक कर लिया है हमने। हवा बहुत ही तेज़ है जनाब, हवा बहुत ही तेज़ है। तो ये था हमारा प्योर ब्लैक सैंड का टेक्सचर। अब चलते हैं और करते हैं कोई और ब्लैक सैंड, ब्लैक सैंड कह रही हूँ, कोई और ब्लैक टेक्सचर क्रम्बल। इसको ऐसे समेट लिया है हमने। अब हम करते हैं अपने ग्रीती चारकोल की क्रम्बलिंग। This one is our gritty charcoal. ओके जी, बीच में आ गए थे आलू प्याज वाले अंकल।
ओके जी, ये हो गया है हमारा ग्रीटी चारकोल क्रम्बल। इसको यहाँ से समेट लेते हैं क्योंकि अब हम करेंगे प्योर एशेस की क्रम्बलिंग। ब्रश बस मैं साथ में उठाना भूल गई हूँ। ब्रश हम उठाना भूल गए थे। ये है हमारा प्योर एशेस का टेक्सचर, ठीक है जी, बिल्कुल सॉफ्ट एंड स्मूथ। ना कोई सुपर डुपर डस्टी हो रहा है, ना ये हमारा प्योर एशेस का टेक्सचर के डस्ट उड़ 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 के इसकी पूरी प्योर चारकोल पे ही जा रही है। इसीलिए मैंने इन सारे तमाम ब्लैक टेक्सचर्स को एक साथ ही कर दिया कि किसी की डस्ट उड़ के जाए तो ब्लैक में ही जाए। कोई और कलर साथ रखो तो यही टेंशन होती है। ओके जी रूज फातिमा, उम्मीद करती हूँ कि आपको पसंद आए होंगे ये तमाम तीनों ब्लैक टेक्सचर्स मैंने आपके लिए क्रम्बल किए। पहले प्योर ब्लैक किया, फिर ग्रिटी चारकोल किया एंड देन ये प्योर एशेस का किया, ठीक है जी। अब करते हैं वंदना सिंह के लिए क्रम्बलिंग। ये है हमारा प्योर रेड ब्लॉक टेक्सचर, प्योर रेड डर्ट कह लें जिसके आप। तो ये मुझसे सना ऐसा मार ने पूछा था कि आपने कैसे बनाई, तो ये हमने बनाई थी रेड ब्लॉक्स क्रश करके, ठीक है जी। हमें रेड ब्लॉक्स मिल गए थे, हमारी तरफ गैस लाइन डली थी तो उसकी वजह से लाल ईंटें आई थी हमारे यहाँ। इसके बाद ना मैं आज रात में नाइट शूट पे ना क्लीनिंग एंड अरेंजमेंट्स व्लॉग रिकॉर्ड करूँगी। बहुत ज़्यादा क्लीनिंग होने वाली हो रही है, अरेंजमेंट्स होने वाली हो रही हैं वर्क प्लेस के ऊपर, तो हम वो सब करेंगे आज, ठीक है जी। तो इंशाल्लाह कल आप लोग को क्लीनिंग एंड अरेंजमेंट्स व्लॉग देखने के लिए मिलेगा। ओके शेल्फ मेकिंग करेंगे, क्लीनिंग करेंगे, अरेंजमेंट्स करेंगे, तमाम का तमाम करेंगे। और वो व्लॉग हम डेडिकेट करेंगे बिरहा रानी को और रुकैया को, क्योंकि इन लोगों को जो है वो क्लीनिंग्स बहुत सेटिस्फाइंग लगती है, ठीक है।
चलो जी वंदना सिंह, ये हमने आपके लिए प्योर रेड ब्रेड का टेक्सचर क्रम्बल किया और अब हम कर देते हैं यहाँ आते हैं, ये है हमारी ग्रीन सैंड, हम करते हैं इसको क्रम्बल ग्रीन सैंड को। ठीक है जी, ये भी वंदना सिंह आपके लिए और निम्रा आपके लिए। ठीक है जी, प्यारा सा हार्ट निम्रा आपके लिए। एक थोड़ी सी बड़ी शेप लेते हैं। ओके जी गाइस, दिस वन इज़ अवर पिंक चॉक स्टोनी टेक्सचर। मगरिब की अज़ानें बिल्कुल होने ही वाली हैं। ठीक है जी, तो ये भी हम जल्दी से वंदना सिंह आपके लिए और हमारी प्यारी सी निम्रा आपके लिए कर रहे हैं पिंक चॉक सैंटी क्रम्बलिंग। ठीक है जी, ओके जी सुपर डुपर बॉम्ब डस्टी सा हमने कर दिया है डस्ट प्ले, और हम यहाँ आ जाते हैं जल्दी से क्योंकि ऐसा ना हो कि कोई बोले कि मड तो क्रम्बल करा नहीं, सारे ग्रीटी टेक्सचर्स ही क्रम्बल कर दिए सुधरा जी आपने। तो हम आ गए हैं अपनी प्योर मड के पास। ठीक है, दिस वन इज़ अवर प्योर मड। प्योर मड में और ज़्यादा बनाऊंगी इस वाली प्योर मड के अंदर। पता है आज ही मैं जो इसके बाद व्लॉग बनाऊंगी अरेंजमेंट्स एंड क्लीनिंग एंड शेप्स मेकिंग का, इस वाली मड के अंदर हम ग्रीन कलर ऐड करके ना ग्रीन मड बना लेंगे, क्योंकि हमारे पास ग्रीन मड है ये रही। और ये मेरा फातिमा ने इतनी कोई ज़्यादा डिस्ट्रॉय करी है ना हमारी ग्रीन मड के, मैं क्या ही बताऊँ। और इसका कलर ग्रीन क्यों नहीं दिख रहा, अरे बाबा पता नहीं क्यों नहीं दिख रहा। तो हम इन तमाम मड के अंदर ना ग्रीन कलर ऐड करके इसको ग्रीन मड बना लेंगे। ठीक है जी, ताकि हमारी ग्रीन मड भी थोड़ी सी ज़्यादा हो जाए क्वांटिटी में। तो जी ये था मेरा आज का प्यारा सा व्लॉग, छोटा सा ही बना है, ज़्यादा बड़ा नहीं बना सकी मैं। ठीक है जी, क्योंकि मैंने आपको रीज़न बताई है जानू लोगों, बस मैंने सोचा कि मैं अपडेट बना दूँ और छोटा सा व्लॉग आप लोग के लिए बना लूँ, ऐसा ना हो कि आप लोग मुझसे नाराज़ हो जाएँ। तो उम्मीद करती हूँ कि
अरूज फातिमा को, निमरा को और वंदना सिंह को ये अपने लिए स्पेशल क्रम्बलिंग व्लॉग पसंद आया होगा। पसंद आया हो तो मेरे चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, कमेंट्स कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए। मुझे और मेरी फैमिली को रखिए अपनी दुआओं में याद। मिलूँगी नेक्स्ट व्लॉग में, नेक्स्ट किसी वीडियो में। अपना रखिएगा ढेरों ख्याल। बाय बाय गाइज़, अल्लाह हाफिज़, लव यू ऑल।